एक आम आदमी भी एसी की ठंडी हवा के अंदर सोएगा, क्योंकि लॉट के अंदर ऐसे एसी का स्टॉक हमारे पास पहुंच चुका है जिसका बिजली का खर्चा भी बहुत ही कम है और प्राइस के लिहाज से भी बहुत ही सस्ता है। इसको आप सोलर पे चलाना चाहें सोलर पे चला सकते हैं, यूपीएस पे चला सकते हैं, बिजली पे चला सकते हैं। ये आपके 12x12 रूम साइज के लिए जबरदस्त है। ये पौने टन का माइडिया का इन्वर्टर विंडो एसी है। अगर इसकी फिटिंग की बात करें तो फिटिंग बहुत आसान है, आप इसको खुद भी आसानी से विंडो वगैरह में फिट कर सकते हैं। ये इतना हिस्सा इसका विंडो के अंदर आ जाता है, ये हिस्सा विंडो से बाहर आ जाता है। अगर इसकी सर्विस की बात कर लें तो सर्विस भी इसकी बहुत ही आसान है, आप खुद भी इसको सर्विस कर सकते हैं। ये फ्रंट पे आप चेक कर सकते हैं, फिल्टर दिया हुआ है। ये फिल्टर खोलें, फिल्टर खोल के वॉश कर दें, कंडीशन आप चेक कर लें, बिल्कुल 10x10 कंडीशन है। तो जो भी भाई ये एसी परचेज करना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको हमारा राब्ता नंबर शो हो रहा है, इस नंबर पे आप राब्ता करके शॉप भी विजिट कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाना चाहें तो ऑनलाइन भी ऑर्डर बुक करवा सकते हैं।